नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम विजय सिंगरौल। आप देख रहे हैं हिंदी पोस्ट। दोस्तों, काइन मास्टर एप्लीकेशन में जब हम कोई वीडियो एडिट करते हैं तो वीडियो के लास्ट में साउंड ऑटोमेटिक कम हो जाती है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करें, आज के वीडियो में इसी पर बात होगी। दोस्तों, मैं अपने मोबाइल स्क्रीन पे आ गया हूँ। यहाँ पे एक एप्लीकेशन है काइन मास्टर। इस एप्लीकेशन को ओपन करना है, प्लस आइकन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे रेशियो सेलेक्ट करना है, तो मैं 69 का रेशियो सेलेक्ट करता हूँ। आप कोई सभी रेशियो चूज कर सकते हैं जिस फॉर्मेट में आपका मोबाइल वीडियो बना है। अब मीडिया पर क्लिक करना है। ये एक फाइल टाइमलाइन पे आ गई है। अब सेटिंग ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे आपको, ऑडियो फेड इन और ऑडियो फेड आउट। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑडियो फेड इन ऑफ है, बट ऑडियो फेड आउट यहाँ पे ऑन है। तो इसको ऑफ कर देना है। यानी कि ऑडियो फेड इन मतलब कि जब वीडियो स्टार्टिंग होगी तो हमारी साउंड नॉर्मली शुरू होगी, लेकिन फेड आउट यदि ऑन कर देंगे तो वहाँ 6 सेकंड से पहले हमारी साउंड ऑफ हो जाती है। इसलिए इसको हमें डिसेबल करके रखना है। और आप देखेंगे कि आपके वीडियो में अब जो 6 सेकंड से पहले साउंड ऑफ होती थी, अब वो नहीं होगी। तो मुझे उम्मीद है आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें। आपको वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। बस आज के लिए इतना ही। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।